Hello friends, as finds compound interest of a sum of 1000 rupees at 10% per annum for 2 years. आपको प्रथम मार्क करंतु 10% को 10 टाको आम एमती भाग करदेबा 10 by 100 0 0 कटिगला इज इक्वल टू 1 by 10 ताले एठी आमे लिखिबा कोन ना प्रिंसिपल p फॉर प्रिंसिपल a फॉर अमाउंट जोटा आमे कहिथाउ समूल सुध ताले p जगह आमे लिखिबा केते ना 10 ए जगह आम लिखा 11 ताले ए 10 को आधे कौन आड कर 10 1 11 हो ताले आपको स्क्वायर कर दियो आपको भी स्क्वायर कर दियो 10 स्क्वायर है 100 ताले इंटरेस्ट आम केमती पाई थाउ ना समूल सुधर प्रिंसिपल को माइनस कर देबा ताले डिफरेंस होची केते ना 21 ताले एटी हमर एक्चुअल प्रिंसिपल होची 1000 टंका किंतु ए 1000 टा 100 रो केते टाइम्स अछि ना 10 टाइम्स ताले एटी 1000 बाहरला ताले जदी एटी 100 टा रो 10 टाइम्स होची ताले एटी इंटरेस्ट रा मध्ये 10 टाइम्स ही होबो।